नमस्कार। आज आज़ाद भारत के एक बड़े कवि को उनकी एक कविता के माध्यम से आपके सामने पेश करता हूँ। अज्ञे हिंदी में कवियों के बीच में एक बड़ा नाम है। एक ऐसा कवि जिसने एक पूरी पीढ़ी का निर्माण किया, जिसने आधुनिक भारत में नए सौंदर्य बोध को रचने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। असाध्य वीणा अज्ञे की सबसे महत्वपूर्ण कविताओं में से एक है। एक ऐसी कविता जो मूलतः रचना की पूरी प्रक्रिया और रचना के आस्वादन पर केंद्रित है। तो प्रस्तुत है असाध्य वीणा। आ गए प्रियंवद, केश कंबली गुफा गेह। राजा ने आसन दिया, कहा कृत कृत्य हुआ मैं तात। पधारे आप, भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गण दौड़े, लाए असाध्य वीणा। साधक के आगे रख उसको हट गए। सभा की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गईं प्रियंवद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरि प्रांतर से घने वनों में जहाँ तपस्या करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्र कीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीटी तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करी शूंडों सी डालें हिम वर्षों से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वलकल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक। उसकी गंध प्रवण शीतलता से फंटिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्र कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पूरी हुई साथ साधना, साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत। सबकी विद्या हो गई अकारथ दर्प चूर। कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका। अब ये असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंवद, लो ये सम्मुख रही तुम्हारे वज्र कीर्ति की वीणा। यह मैं, यह रानी, भरी सभा, यह सब उदग्र पर्युत्सुक जन मात्र प्रतीक्षमान। केश कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया। वीणा उस पर रख पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम, अस्पर्श छुअन से छुए तार। धीरे बोला, राजन पर मैं तो कलावंत हूं नहीं, शिष्य साधक हूं, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्र कीर्ति, प्राचीन किरीटी तरु, अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंवद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी। अरे प्रियंवद क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य। पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंवद साध रहा था वीणा नहीं, स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निबड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीटी तरु को। कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे? कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही?
भूल गया था केश कंबली राजसभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फण पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंवद। ओ विशाल तरु, शत सहस्र पल्लवन पतझरों ने जिसका नित रूप संवारा, कितनी बरसातों कितने खद्योतों ने आरती उतारी। दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अंतक मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा काकली डाली डाली कब आ गई। ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छाय, ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष स्तब्ध संयत संयुत निर्वाक, कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे। तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से हाथ करें आघात, छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं, वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूं। ओ तरुतात संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए, मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंखों, तेरे अनुभव का एक एक अंतःस्वर, तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय गा दूं। तेरी लय पर मेरी सांसें भरे पुरे रीतें विश्रांति पाएं गा दूं। यह वीणा रखी है तेरा अंग भंग, किंतु अंगी तू अक्षत आत्मभरित रसविद तू गा। मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा स्मृति का श्रुति का तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ मुझे स्मरण है, बदली कौंद पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटपट, घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौके खग शावक की चिहुक, शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कोहरे में छन कर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप, गडरिए की अनमनी बांसुरी, कटघोड़े का ठेका, फुल सुंघनी की आतुर फुरकन, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल कि झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के तल लहरियों की सरसर ध्वनि, कूंजों का क्रेंकार, कांद लंबी टिप की, पंख युक्त सायक सी हंस बला का, चीड़ वनों में गंध अंध उन्मत्त पतंग की जहां तहां टकराहट, जलप्रपात का प्लुत एकस्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार पुकारों की यति में संस्कृति की साएं साएं। हाँ मुझे स्मरण है, दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंगाड़ रहा हो यूथ, घर घराहट चढ़ती बहिया की, रेतीले कगार का गिरना छप छड़ाक, झंझा की फुफकार, तप्त पेड़ों का अर्राकर टूट टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत, जमे पाले से तनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन, ऐठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र गूंज अनुगूंज, सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है, हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारें, गर्जन घुरघुर चीख भूख हुक्का चिचियाट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित जल पंछी की छाप, थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप धीर, अचंचल धीर धाप भैंसों के भारी खुरकी। मुझे स्मरण है, उजक क्षितिज से किरण भोर की पहली
जब तकती है उस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौंकी सी सिहरन। और दोपहरी में जब घास फूस अनदेखे खिल जाते हैं, मौमाखियां असंख्य झूमती करती हैं गुंजार, उस लंबे बिल में क्षण का तंद्रालस ठहराओ। और सांझ को जब तारों की तरल कपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी निसंख्य सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान। मुझे स्मरण है और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विजुड़ित करता है मुझको। सुनता हूं मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको मुझसे शोक। वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूं। मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूं। सुनता हूं मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान। मैं नहीं, मैं कहीं नहीं। ओ रे तरु ओ वन, ओ स्वर संहार नादमय संस्कृति, ओ रस प्लावन, मुझे क्षमा कर भूल अकिंचनता को मेरी, मुझे ओट दे ढक ले छा ले। ओ शरण्य मेरे गूंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डिबा ले। मुझे बुला, तू उतर बीन के तारों में अपने से गा, अपने को गा। अपने खगकुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध। अपने छाया तप वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। तू गा, तू सन्निधि पा, तू खो, तू आ, तू हो, तू गा। राजा जागे, समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था। कांपी थी उंगलियां, अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा। किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पद रखता चालिक मायावी, सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झनझना उठी। संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघलती ज्वाला सी झलक गई। रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया। अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू, जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभा में। डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तिरे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यशः काय वरमाला लिए गाती थी मंगल गीत। दुंदुभी दूर कहीं बजती थी, राज मुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फूल सिरिस का। ईर्ष्या महदाकांक्षा द्वेष चारुता सभी पुराने लुकड़े से झड़ गए। निखर आया था जीवन कांचन धर्म भाव से, जिसे निछावर वो कर देगा। रानी ने अलग सुना, छटती बदली में एक कौंध कह गई, तुम्हारे ये मणिमाणक कंठहार पटवस्त्र मेखला किंकणी सब अंधकार के कण हैं। ये आलोक एक है, प्यार अनन्य, उसी की विद्युलता घेरती रहती है रसभार मेघ को। थिरक उसी की छाती पर, उसमें छिपकर सो जाती है आश्वस्त सहज विश्वास भरी। रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना। इसको वो कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन। इसको वो भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुदबुद। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल ग्राहकों की आस्पर्धा बली भरी बोलियां, चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सधे हथौड़े की सम चोटें, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक, बटिया पर चमरौंधे की रोंधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ पर बहते जल की छुलछुल। इसे गमक नट्टिन की एड़ी के घुंघरू के, उसे युद्ध का ढोल, इसे संझा गोधुली का लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरू नाद। इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजृंभ विकराल काल।
सब डूबे तिरे झिपे जागे, हो रहे वंशवत स्तब्ध, यत्ता सबकी अलग अलग जागी, संधीत हुई पा गई विलग। वीणा फिर मूक हो गई। साधु साधु राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल, जनता विह्वल का उठी, धन्य हे स्वरजित, धन्य धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रखा, ढक, मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा मां हट जाए। दीठ से दुलराती उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो, वह मेरा नहीं न वीणा का था, वो तो सब कुछ की तथता थी, महाशून्य, वह महामौन, अविभाज्य, अनाप्त, अद्रवित, अप्रमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियंवद, केश कंबली, लेकर कंबल नेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक, यूं मेरी वाणी भी मौन हुई।